इस मार्केट का ये बेड़ा गर्क है। क्या रेट मिला, टोटल वैल्यू जो भी होगी कोटेशन की उसमें 1000 रुपए नीचे दे। ग्राफिक कार्ड देखो, बेस मजबूत होना चाहिए। अगर बोर्ड मेरा हैवी है ना, बाद में मेरे को अपग्रेड करना है, छोटे मोटे तो कोई भी रख लेगा बोर्ड। भाई जब बंदा शौक कर रहा है तो पैसा अपना कहीं से कमाएगा। अरे यार ग्राफिक कार्ड लॉन्च होने वाला, आने वाला है, अब आएगा रिव्यू कैसे, क्योंकि हमारे रिव्यू नहीं चलेंगे। शौक बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी। तो नॉर्मल कस्टमर के लिए हमारे जो सब्सक्राइबर देख रहे हैं ये वीआईपी लोग हैं, बोलते हैं ना सब गुण संपन्न। सो हेलो गाइस, वेलकम टू टेक कॉस्मॉस। मैं हूं फरहान और अभी यार हम लोग जो है नेहरू प्लेस में आए हैं। नेहरू प्लेस में जो शॉप कवर करने वाले हैं वो ये है गाइस, देख सकते हो स्मार्ट टेक कंप्यूटर्स यहाँ पर, और विकास भाई की शॉप है। देखते हैं गाइस, अंदर चलते हैं हम लोग, मिलते हैं। हेलो सर, कैसे हो आप? नहीं बात करोगे? अंकल अभी खाना खा रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग अंदर चलते हैं गाइस, ठीक है, जाके देखते हैं, पीसी बिल्ड देखेंगे, ग्राफिक्स कार्ड की प्राइस भी देखेंगे, बहुत सारी चीजें देखने वाले हैं। तो चलते हैं हम लोग जल्दी से। और यहाँ पर हमारे कैमरामैन थे, ठीक है, और चलते हैं, यहाँ पर चाय नाश्ता हो रहा है। मिलते हैं विकास भाई से। कैसे हो विकास भाई? एकदम फर्स्ट क्लास। कैसी चल रही है शॉप अभी? क्या सिचुएशन है मार्केट का, थोड़ा बताओ। दीपावली के 2 महीने तो ऐसे ही ढीले चलते हैं यहाँ पर, ढीले चल रहे हैं अभी थोड़े, मगर काम है, काम चल रहा है सारा, ठीक है। ये बताओ थोड़ा सा, लॉन्च जो है अभी 4080 का, क्या है सिनेरियो? कोई ले रहा है, नहीं ले रहा है, क्या ले रहे हैं, ऑन ऑर्डर ही मंगा के दे रहे हैं। 1,05,000 का। 1,05,000 किस ब्रांड की बात कर? ये मिलेगा गैलेक्स का, ठीक है, 4080 की बात कर रहे हैं। गाइस अब बात कर लेते हैं हम लोग। यहाँ पर देख सकते हो ये जो बिल्ड है इसकी प्राइस विकास भाई बताएंगे। अमेजिंग है ये जो बिल्ड है रेंडरिंग पर्पस के लिए, और थोड़ा उनको सोचिए, एडिटिंग, रेंडरिंग, कोडिंग, मतलब उन्हें मल्टीपर्पस काम करना है तो उनके लिए। i9 लगाया है, 24 कोर का प्रोसेसर है, इंटेल i9 जनरेशन है। क्या प्राइसिंग? 65,000। 65,000, ठीक है। जो दूसरा लगाया हमने Gen 4 की SSD लगाई है। यार एनर्जी लाओ यार, क्या हो गया? इतना धीरे बोल रहे हो भाई? पुराना वाला विकास कहाँ है यार? इसमें जो हमने लगाई है Gen 4 की SSD है, इसकी स्पीड है 7400 MB पर सेकंड। रीड जो 7400, राइट अपनी 68 MB पर सेकंड की है। यहाँ पर बाकायदा लिखा हुआ है। क्या प्राइसिंग है? ये पड़ेगा 10,800। और गाइस देखते हो SPG ऑब्वियसली एक ट्रस्टेड ब्रांड है, तो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इट। तो अब बात कर लेते हैं दूसरे कंपोनेंट की। दूसरा जो हमने SATA में लगाई है ये वाली SSD 1TB, ये पड़ेगी 78 की। 7800 सैमसंग है एकदम। Gen 4 में हमने ये लगाई है। Gen 4 में हमने ये लगाई है। SATA के लिए तो प्राइमरी है, सेकेंडरी। प्राइमरी सेकेंडरी, ठीक है। और दोनों की स्पीड बहुत ज्यादा फास्ट है, ऑब्वियसली बहुत ज्यादा। SATA में जो स्पीड होती है 540 MB, 560, उससे ऊपर नहीं जाती है। नहीं, ये जो है इस वाले कैटेगरी में बहुत ज्यादा फास्ट। तो सेकेंडरी हमने ये लगाई है। तीसरा इसमें हमने DDR5 की रैम लगाई है। DDR5 लगाई है 16x2 32 GB की। प्राइसिंग बताओ थोड़ा सा। 5200 मेगाहर्ट्ज। 18,000 की वेंजेंस की। हाँ, पूरी किट है ये। किट ही लेनी चाहिए वैसे। जो ड्यूल चैनल किट ले लो, नहीं तो सेम लेटेंसी, सेम मेगाहर्ट्ज मैच करके लो। सही, ठीक है। एक्स्ट्रा फैन लगाने थे तो एक ये फैन की किट और लगाई। अच्छा गाइस, थोड़ा सा मैं रोकना चाहूंगा यहाँ पर। इंटेल का 13 जनरेशन है, थोड़े बजट भी बताओ। जो 13600 है वो सब का क्या सीन चल रहा है? 3600 के। इसकी क्या प्राइसिंग अभी? पड़ेगा 29,000 रुपए। और ये 14 कोर का प्रोसेसर है, 29,000 का। 14 कोर। हाँ, 3.5 बेस है और 5.1 बूस्ट है। ठीक है, परफेक्ट। और इसके अलावा और थोड़े दिखा दो। मेरे पास i7 नहीं होगा, क्योंकि i7 इसलिए 2 कोर एक्स्ट्रा के लिए 12,000 कोई खर्च नहीं करेगा। चल i9 बिकेगा या i5 बिकेगा, क्योंकि वो 16 कोर का है, 42,000 का है। ये 14 कोर का 29,000 का है। इसका के वाला लेते 32,000 का, और वो 42,000 का। तो कौन 12,000 रुपए खर्च करेगा 2 कोर के चक्कर में? ये बात भी। रैम ना बढ़ा दूं, वही रैम बढ़ा दे और कंपनी कोर की SSD लगा दूं, या पावर सप्लाई अच्छी है, कैबिनेट का एयर फ्लो देख लूं। थोड़ा और बताओ AMD का क्या चल रहा है? AMD के प्रोसेसर का? AMD का तो Ryzen 9 में जो भी है, ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी होगा ना, 1000 रुपए नीचे दूंगा डायरेक्ट, खाली प्रोसेसर पे भी। ये नहीं है पूरे बिल्ड के साथ, खाली प्रोसेसर भी। खाली प्रोसेसर तो अगर बिल्ड लोगे तो फिर तो और मिलेगा। बिल्ड में सारी चीजों में देखा जाएगा ना। तो अब बात कर लेते हैं हम लोग इस पीसी बिल्ड के बारे में। अगला कंपोनेंट हमने कवर कर लिया था यहाँ पर, DDR5 रैम। इसके बाद कौन सा ये अपना 3 फैन सेट की क्या प्राइसिंग है? ये पड़ेगा आपको 2600। 2600 का डीप कूल का, देख सकते हो FC128 3 सेट है इसमें। अगला कंपोनेंट बात करते हैं। मदरबोर्ड Asus का ROG Strix रिपब्लिक ऑफ बीस्ट है गाइस, बीस्ट। क्या प्राइसिंग है इसकी? ये पड़ेगा आपको 34,800। 34,800। तो देख सकते हो यार, एकदम सब कुछ है इसमें। DDR5 सपोर्ट। ऐसी कोई सी चीज नहीं जो इसमें है नहीं। बोलते हैं ना सब गुण संपन्न। हाँ, सर्वगुण संपन्न है ये। 1250 वॉट। क्या प्राइसिंग है? ये पड़ेगी आपको 15,800। 15,800, ठीक है। 3 ईयर की वारंटी मिल जाती है इसमें। ये 80+ गोल्ड है, 3 ईयर वारंटी है। ठीक है। अगला बात लिक्विड कूलर की बात करते हैं हम। ये GameX 360 है, डीप कूल का एंटी लीक होता है, और ये ARGB कंपोनेंट है। ARGB कंपोनेंट है ये। डीप कूल मैं इसलिए देता हूँ, ज्यादातर डीप कूल इसलिए लगा देता हूँ क्योंकि ये कंपनी पंप बनाती है डायरेक्ट, और कोई कंपनी जल्दी से पंप नहीं बनाती, सब परचेस करती है। अच्छा, मतलब जैसे थोड़ा एक्सप्लेन करो हमारे व्यूअर्स कोई भी कंपनी का कूलर लेते हैं, वो कंपनी परचेस पंप थोड़ी ना बनाती है, पंप कहीं और से परचेस करती है, लिक्विड कूलर बनाती है। ये अपना पूरा इनका मैन्युफैक्चरिंग इनका अपना खुद का है। हाँ। इसलिए ज्यादा ट्रस्टेड है। मेरे को थोड़ा लगता है कंफर्टेबल, मेरे को देने में फील होता है, तो मैं दे देता हूँ। प्राइसिंग इसकी क्या होगी? ये 88 का 8800, ठीक है। और गाइस अब हम लोग आते हैं अपने लास्ट ग्राफिक्स कार्ड पे। 3080 Ti Zotac का 3080 Ti 12 GB i Storm, सब कुछ है यार। मतलब 3080 Ti में क्या एक्सपेक्ट आप नहीं कर पाओगे। आप ये जो पूरा PC
पीसी बिल्ड हो रहा है। इसमें जो मॉनिटर लग रहा है 2K है, रेंडरिंग जितने मर्जी हैवी लेवल पे कर लेंगे या जितना मर्जी हैवी सॉफ्टवेयर हो, कोई सा भी लैग नहीं करेगा इस पीसी बिल्ड। जब बड़े से बड़ा सर्वर के साथ इसे कंपेयर कर लो। अच्छा गाइस, हम लोग अभी थोड़ा और बजट की बात करेंगे। ये तो बहुत ज्यादा हाई एंड है, ठीक है, थोड़ा बजट की बात कर लेंगे अभी। हाँ, कोई तो ये हमने लगाया 3080 Ti। व्हाट इज प्राइस? ये 92,000, ठीक है। 92,000, 9200 नहीं है गाइस, ठीक है। तो ये ट्रिनिटी ओसी ऑब्वियसली है। अगला बात करते हैं हम लोग मॉनिटर भी इसमें हमने लगाया, मॉनिटर कीबोर्ड सब कुछ है, तो उसकी प्राइसिंग थोड़ी बताइए। मॉनिटर जो लगा है इसमें 2K मॉनिटर है, 100% sRGB। रुको मैं दिखा देता हूँ, उसके बाद में फिर बताता हूँ। ठीक है गाइस, चलो मॉनिटर थोड़ा सा देख लेते हैं। और ये मैं हूँ यहाँ पर, मस्त लग रहा हूँ ना, बताओ थोड़ा सा। तो ये हमारा मॉनिटर है यहाँ पर, मतलब इसमें QHD है, ओके। 100% गाइस, 100% sRGB, 10 बिट कलर रेट है, पूरा सब कुछ है। इसकी प्राइसिंग क्या है? पड़ेगा 26,000 का। 26,000 का ये है BenQ की तरफ से, ठीक है। और अगर कोई दूसरी कंपनी में लेना चाहता है तो और अगर एडिटिंग करते हो या 3D एनिमेशन का काम करते हो तो कलर करेक्शन देखी जाती है। सही सही सही। अगर आपको इससे कम बजट में 27 इंच में 2K और 100% sRGB मिलता है, ले लो। ये भी है, लेकिन इससे कम मिलेगा। कह नहीं सकते भाई, मार्केट है। अच्छा हाँ, ये बात भी है, बहुत ज्यादा डिफ्लेक्शन होते हैं। और यहाँ पर गाइस देख सकते हो हमारा कैबिनेट मस्त वाला, ठीक है। इसको ऑन भी करेंगे हम लोग, दिखाएंगे बाद में थोड़ा, जब आप खरीदोगे तब देख लेना। वैसे तो इसकी क्या प्राइसिंग है, क्या 8,800 8,800 की। 4 फैन है, ऐसा कुछ है ही नहीं जो नहीं हो। 360 कूलर ऊपर लगता है इसमें। ये मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर है, 3.0 2.0 सारी चीज है, विद रिमोट कंट्रोल RGB रिमोट मिल जाता है यहाँ पर गाइस। हाँ, PSU कहाँ पे लगता है? PSU इसी में लगता है। और बाकी अगर लिक्विड कूलर इधर लगाना है तो ये फैन ऊपर हो जाएंगे आपके। नीचे फैन के लिए भी जगह दे रखी है। अगर आपको एक्स्ट्रा 3 फैन जो हमने ये लिए ये यहाँ लगेंगे नीचे, ठीक है ना। सारी वायरिंग बैक साइड से, बैक साइड वायरिंग है। क्या प्राइसिंग बताई? 8,800। 8,800 इसकी प्राइसिंग है। तो टोटल पूरा पीसी बिल्ड का क्या प्राइसिंग रहेगा? और थोड़ा डिस्काउंट तो चाहिए भाई। ये 295 750 वेट है। 295 तो नॉर्मल कस्टमर के लिए। हमारे जो सब्सक्राइबर देख रहे हैं ये VIP लोग हैं। अभी देखो, मैं एक कॉमन सी बात बोल, जो भी रेट होगा मैं कसम खा के नहीं बैठा, ठीक है, ठीक है ना। मैं चाहूंगा आई विल ट्राई माई बेस्ट, अपने कस्टमर को अच्छा प्राइस दूं। बेस्ट प्राइस, एकदम बेस्ट, सुपर बेस्ट चाहिए प्राइस। और गाइस अब हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं ग्राफिक्स कार्ड की प्राइसेस, थोड़ा प्रोसेसर की प्राइसेस, ठीक है, मदरबोर्ड्स की। तो ये बताओ थोड़ा सा बजट रेंज में जो मतलब मदरबोर्ड्स हैं उनकी क्या प्राइसिंग चल रही है? बजट रेंज में कौन सा? B660। देखो एक मेरे पास 2 रैम स्लॉट में लोगे 9,800 का, 4 रैम स्लॉट में लोगे 12,000 का, फिर उसके बाद तुम वाईफाई लोगे, फिर जैसे जैसे बढ़ते जाओगे वैसे वैसे बढ़ता जाएगा। मेरे पास B660 में 24,000 का भी बोर्ड है। 660 में 24,000 का भी है? अच्छा, आप तो निकालोगे फिर मस्त वाला लग रहा है। ओके ओके, आसूस, ओ माय गॉड गाइस, वाइट एडिशन, दैट्स रियली लुकिंग कूल। रॉग स्ट्रिप्स गुण संपन्न है, बट एक चीज नहीं हो सकती, इसमें ओवरक्लॉक नहीं होता है। B660 ओवरक्लॉक नहीं होता है। ओवरक्लॉक नहीं होता, बट ओवरक्लॉक जो चाहिए गेमर को चाहिए। हाँ ये भी है। लेकिन पता है आजकल क्या हो रहा है कि कुछ कुछ प्रोसेसर जो पहले से ओवरक्लॉक हो रहे हैं, मतलब पहले से आ रहे हैं। नहीं, बोर्ड के अंदर एक बटन होता है बूस्ट का। हाँ। वो ऑलरेडी दे देते Z690 मिल जाता है, लेकिन इसमें नहीं है भाई। एडिटिंग वाले को वो बूस्ट तो करना नहीं है, क्रिएटर के लिए है। हाँ, तो वो आएगा ना 790। हाँ ऑब्वियसली 790 आएगा। 790 में अभी तक F और E आया है और प्राइम आया है। प्राइम है 30,000 प्लस टैक्स, ठीक है। और F है आपका 42,000 प्लस टैक्स, और जो आपका E है रोग स्ट्रिक्स वो 48,000 प्लस टैक्स का है। अच्छा, एक और चीज यहाँ पर टैक्स जो सुनने में आ रहा है, ये जो पीसी बिल्ड था इसमें सारी प्राइसेस ऑल टैक्सेस है। इंक्लूडिंग ऑल टैक्सेस, ऐसा कुछ नहीं ना होगा? मैं ऐसा काम नहीं करता। मैं जो भी रेट दे रहा हूँ, जो मैंने लिखा है वो मेरा टैक्स पेड होता है। परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट। बाद में नहीं मारता कि भैया अब आपको इस पे चाहिए तो 9% या 18%। हाँ भाई, मेरा कोई झंझट नहीं है। सीधी सीधी बात है, क्लियर करके बात करोगे टू द पॉइंट, सही रहेगा, ट्रांसपेरेंट बात है। तो गाइस यहाँ पर पीसी बिल्ड हमने कर लिया, मदरबोर्ड की बात कर ली, प्रोसेसर की बात कर ही ली थी। अब आते हैं ग्राफिक्स कार्ड की, क्या चल रहा है सिनेरियो, क्या प्राइसिंग है, थोड़ा बताइए। ग्राफिक कार्ड का देखो, अभी इस मार्केट का ये बेड़ा गर्क है। ये दीपावली बाद डाउन जाती है दिसंबर तक, जनवरी से चालू हो जाता है इसका काम ढंग का। तो अभी कुछ नहीं कह सकते, जैसी रिक्वायरमेंट होगी। ये नहीं है कि नहीं है, कुछ है जो बोलोगे वो मिलेगा 2 मिनट के अंदर। कैसी प्राइस पे मिलेगा ये भी थोड़ा बता दो, मतलब एक दो कोई एग्जांपल दे दो। मैं कसम खा के नहीं बैठा, मार्केट ट्राई करिए आपने, क्या रेट मिला, टोटल वैल्यू जो भी होगी कोटेशन की, उसमें 1,000 रुपए नीचे दे। छोटे कार्ड लेते हो तो क्योंकि छोटे कार्ड में कितना बचता है, 50 रुपए, 100 रुपए। जैसे 1050 Ti का बता दो कुछ। 1050 Ti 14,500 का। 14,500 का। और अभी 1660 क्या चल रहा है? 1660 Ti चल रहा है, सुपर चल रहा है? नहीं, 1650 ले लो, 14,900 का। 14,900 का 1650। हाँ 1660 बता दो। 1660 ले लो, कितने का दूंगा? 17 का ले लो। 17,000 का। और 3050 का थोड़ा 3050 28,000 का। 28 का है। Guys, देखो अगर आप कांटेक्ट करोगे तो अच्छा खासा प्राइसिंग आपको मिल जाएगा। भाई देखो, कोई भी दुकानदार नहीं चाहता उसकी दुकान से कस्टमर खाली हट जाए, और मैं तो नहीं चाहूँ, ये भी है, क्योंकि मैं सामान रख के बैठा हूँ। 60 का बताओ। हैवी में बोर्ड कितने दिखा दूं मैं आपको? बहुत है बहुत है। अभी रुको, एक और दिखाता हूं मैं हैवी। भाई साहब जस्ट वेट फॉर इट। 690 पेज वाईफाई भाई साहब। इसका थोड़ा स्पेक्स बताओ थोड़ा सा, क्या इसमें मस्त चीज है? मैंने क्या बोला, ये भी सर्वगुण संपन्न है। अच्छा ये पूरा सर, ये यहाँ पर देख लीजिए, ये सारी चीजें दे रखी है इसमें। के बाद 3D ऑप्टिकल साउंड है, ड्यूल बैंड वाईफाई है, BT 5.0 है, 4 रैम स्लॉट है, 128 GB रैम सपोर्ट है, और ये मस्त ड्रैगन का साइन मिलता है आपको यहाँ पर। ठीक है, और यहाँ पर लाइटिंग भी है। ओके हाँ, RGB है। हाँ पूरा RGB है। इसकी क्या है प्राइस? ये पड़ेगा कितना? DDR5 31,500 का है। अगर इसमें DDR 31,500, अगर इसमें आप DDR4 लोगे तो
29,500 28,500 का मिल जाएगा। ठीक है, अच्छा 30-60 की बात करूँगा, 30-60 31,000 का है। 31,000 हाँ। 60 ही लेगा कोई ना, वैसे मतलब 30-50 से और रिकमेंड भी आप यही करोगे? बिल्कुल। परफेक्ट परफेक्ट। और बताना चाहोगे अभी क्या होने वाला है आगे? अभी लोग AMD का भी GPU की भी इंतजार कर रहे हैं। देखो जब आएंगे जब भी बात कर पाएंगे, उससे पहले कुछ नहीं कहेंगे। ठीक है, मतलब जब आएगा प्राइस देखेंगे क्या चल रहा है। देखो कस्टमर आता है, जैसे भीड़ भड़क कैसा लगा रहता है, कस्टमर आता है, दुकानदार को भी अच्छा लगता है काम करने में। ये भी है। भीड़ दिन खाली बैठे हैं फिर उसके बाद डिस्कस करना नहीं, जब काम होता है ना तो माइंड ऑटोमेटिकली बहुत अच्छा काम करता है। बहुत अच्छा काम कर। अरे यार ग्राफिक कार्ड लॉन्च होने वाला आने वाला है, अब आएगा रिव्यू कैसे, क्योंकि हमारे रिव्यू नहीं चलेंगे, जनता खुद देगी। खुद देगी जनता यूज करके। क्योंकि मैं तो लगा के दूंगा, सही सही सही। यूज उन्होंने करना है, मेरे को लगा के कौन सा रिव्यू देना है, मेरे को तो ये बताना इस सॉकेट में लग जाएगा, इस बोर्ड पे लग जाएगा, इस बोर्ड पे लग जाएगा, इतना इसका कूड़ा कोर है, इतना ये है, बस मेरे को इतना ही बताना। और वो देंगे ना अपने रिव्यू हिट करता है नहीं करता है, कहाँ लैग करता है कहाँ नहीं कौन से करता। गेम में चल रहा है सही, कौन से गेम में नहीं चल रहा है। चीज़ है। थोड़ा 50 में बता दो क्या लगाओगे। 50 में क्या लगाएंगे, काम क्या करना है? काम एडिटिंग करना है, एडिटिंग गेमिंग। एडिटिंग गेमिंग। क्योंकि कोई गेमर लेता है तो वो वीडियो भी बनाता है फिर एडिट भी करता है। तो मैं ऐसा कर सकते हैं i5 12 जनरेशन के साथ में और अपना 1660 ग्राफिक कार्ड लगाकर H610 Asus प्राइम लगाकर 8GB रैम 250GB SSD 50 के अंदर आ जाएगा। हाँ बन जाएगा। तो ये बताओ ये 12 जनरेशन ही क्यों यूज कर रहे हैं सब लगभग मोस्टली? अब देखो मैं क्या बताऊं, इसमें कुछ ज्यादा एक्स्ट्रा फीचर दे रखे मेरे हिसाब से जो कस्टमर बोलता है, और थोड़ा स्मूथ भी चलता है, ये भी मैंने सुना है। ड्राइवर्स का भी थोड़ा सा मतलब इधर उधर हो जाता है इशू। 12 जनरेशन लगा के दोगे, उसके बाद क्या बताया? 12 जनरेशन Asus 610 प्राइम 8GB रैम 250GB SSD, ठीक है, और अपना 1TB हार्ड डिस्क होगी। इसमें 550 वाट 80+ ब्राउन्स कैबिनेट होगी और अपना RGB कैबिनेट होगी 4 फैन के साथ में Revolution 05 Galaxy, और इसके साथ में 1660 ग्राफिक कार्ड होगा। 1660 होगा। कौन सी कंपनी का? ये वायरलेस माइक भी रखे हो, क्या बात है। हाँ जो ऑनलाइन दे रहे होगा उससे 1000 रुपए 2000 रुपए नीचे। कितने का दे रहे हो वैसे आप? 19,000 का ले लो। 19,000 में ये भाई 23,000 का है। हाँ हाँ प्राइस पता है मुझे। इसका तो 2 वाला आता है वो 30,000 समथिंग रहता है। 3 वाला होता है। हाँ 3 हाँ, जिसमें 2 समथिंग का होता है। वो भी है क्या? मंगवा देंगे, कोई दिक्कत थोड़ी ना। सब कुछ है यार, एकदम सब कुछ है। तो मेरी दुकान में आओगे जो भी चीज चाहिए जो IT से रिलेटेड है, बाहर नहीं जाना है, यहाँ सब कुछ मिलेगा। हाँ सब कुछ मिलेगा, सर्विसिंग भी उधर है, सब कुछ है। सब कुछ है। अब पहले मैं यहाँ प्रोसेसर लगाता था, अब मैंने यहाँ बोर्ड कर दिया। आप सारे प्रोसेसर है देख लो, लाइन बाय उस साइड है। हाँ रैम का स्टॉक, रैम भी उधर, स्टॉक सारा सब कुछ वही है, और ऊपर मॉनिटर रख दिया। ग्राफिक्स कार्ड लगा रहे थे 1660, कौन सी कंपनी? 1660 गैलेक्सी का होगा। गैलेक्सी का होगा ना, ठीक है। तो 50,000 में ये एक बिल्ड बनेगा। 50 से 55,000 50 से 50। हाँ रेट रोज के होते हैं भाई। 1 TB हटा देगा कोई तो इतना हो जाएगा, 1 TB लगा देगा कोई तो। हम बजट पीसी की बात, सही सही। बंदा बजट लेके आएगा तो कहीं ना कहीं एडजस्ट करना पड़ेगा। ये बात तो है। पता उन्होंने 1TB हार्ड डिस्क लगानी हो, क्या पता वो हार्ड डिस्क ना लगवा के 500GB SSD करें, पता वो SSD 500GB ना करके 250GB रखेंगे और 1TB हार्ड डिस्क रखेंगे, 16GB रैम कर दें। वही हाँ उनके ऊपर डिपेंड करता है, कस्टमर के ऊपर। हम तो अपना रिव्यू बता रहे हैं। कैबिनेट ही मस्त मस्त लगे हुए हैं लेकिन सच में। NZXT H1 MSI गेम डेस। ओ भाई ये क्या लिया यार? डार्क हीरो क्रॉस हेयर। डैम ब्रो, ये किसके लिए बना है ये बताओ? ये AMD का है। ये सबके लिए बना है AMD के यार। देख सकते हो इसमें सब कुछ है, मतलब Wi-Fi 6 भी है, उसके बाद फिर इसका ग्राफिक कार्ड भी, इसका जो लैन कार्ड है इसके साथ एक लैन कार्ड भी आ जाएगा अगर आप परचेस करो 10 GBps का। 10 GBps का लैन कार्ड भी आता है। ओके। PCI 4 का भी स्लॉट है। रोबस्ट पावर सॉल्यूशन, मतलब इसमें तो देख सकते हो यार इतने मॉसफेट लगाए हुए हैं। खोल दो आज, खोल। ओ यार ये मजा। और खुल सकता है क्या? नहीं इससे ज्यादा नहीं ना। नहीं। ठीक है, तो देख सकते हो इतना भी बहुत आज तक आपने कभी किसी को देखा नहीं, नहीं, इस बोर्ड को दिखा। और इसका डब्बा बहुत यूनिक लग रहा है, मतलब देख सकते हो यार। बॉक्स जो है काफी ज्यादा कूल है, काफी रोबस्ट मैं कहूंगा, और इसमें सब कुछ आपको मिल जाता है। कितना प्राइस है इसका? क्या रेट चाहिए बता दो? रेट ऐसा चाहिए 10,000 का लो। 44,000 का। ये मार्केट से कितना नीचे है? 48 का रेट है मार्केट 48 का मिल रहा है। ऑनलाइन चेक करो। और 3 ईयर की वारंटी। Asus का कार्ड है यार, ऑब्वियसली यू कैन ट्रस्ट इट डेफिनेटली। इसमें सब कुछ है यार। ऐसा नहीं है कि कोई बोर्ड नहीं है, नहीं ऐसा नहीं है, सारे हैवी बोर्ड मिलेंगे एंड टोटली। ग्राफिक कार्ड देखो बेस मजबूत होना चाहिए। अगर बोर्ड मेरा हैवी है ना, बाद में मेरे को अपग्रेड करना है, कर सकता हूँ सब चीज। क्या मैं कोई सा भी कार्ड लगाना है लगा लूंगा आराम से। सप्लाई और बोर्ड कॉम्प्रोमाइज मत कर, सप्लाई में और मदर बोर्ड में। प्रोसेसर तो जब मर्जी चेंज कर देंगे। और इंटेल के प्रोसेसर की रीसेल वैल्यू अच्छी है। हाँ ये बात भी है, ठीक है ना। रीसेल करते हो क्या? नहीं मेरे पास नहीं होता, मगर मार्केट में बिक जाता है। मार्केट में बता रहा हूँ, बाद में अपग्रेड कर सकते हैं क्योंकि वो रीसेल हो जाएगा। उस टाइम मेरा बजट नहीं है। सही मुझे अच्छा बोर्ड चाहिए। चाय पियोगे? नहीं चाय पिला रहे हो क्या? पी लो आप चाय पी लो। चाय दे दो एक और। मैं चाय नहीं पीता हूँ, उधर दे दो आगे। हाँ अंकल के दे दो उधर, मिल जाएगा लोग। तो मैं यही बोल रहा हूँ, एक बोर्ड हैवी ले लो, एक पावर सप्लाई। बोर्ड में क्या है जितना मर्जी अपग्रेड कर सकते हो, कोई सा भी प्रोसेसर लगा सकते हो। और पावर सप्लाई में क्या है जितना मर्जी हैवी ग्राफिक कार्ड लगा लोगे।
कैबिनेट में से इन्वेस्ट करना चाहिए उतना। कैबिनेट में एयर फ्लो देखना है, लाइट लुइट अपने को परफॉर्मेंस नहीं देगी, ये बात भी है। ठीक है ना, हमें एयर फ्लो देखना है। और भाई शौक की कोई कीमत नहीं होती कि कोई रुकावट नहीं है। शौक बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी चीज है। हाँ, और पैसा भी होना चाहिए वैसे उसके लिए। भाई जब बंदा शौक कर रहा है तो पैसा अपना कहीं से भी कहीं से कमाएगा। कमाएगा, हाँ। जिसे हैवी चीज चाहिए, जिसे शौक चाहिए कि मुझे लाइट चाहिए, मेरे को ऐसा पीसी चाहिए और मुझे बैकग्राउंड उसका ऐसा चाहिए, यूट्यूब पे ऐसा बनूंगा। अरे ये भी एक यूट्यूबर का बनना है। अच्छा, ये यूट्यूबर का बना, कहाँ जा रहा है? ये राजस्थान जा रहा है ये। अजमेर, सॉरी जैसलमेर। हाँ, वहाँ पिछला भी पीसी गया था, वो बैठा था अपना कितना 3,15,000। 3,15,000 के वो अराउंड। भी यूट्यूबर है। यूट्यूबर। अच्छा, उसने दूसरा पीसी लिया आपसे? हाँ। परफेक्ट। ठीक है, तो ये था पूरा 3 लाख का पीसी बिल्ड। और इसीलिए कस्टमर सामने नहीं है क्योंकि उनका ये बिल्ड होके जाएगा। हाँ, वो तो आप भेजोगे यहाँ से ना। कितना टाइम लगेगा? यहाँ 2 दिन। 2 दिन लग जाएगा। हाँ ठीक है। इंटेल का i5 बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। वो उसको लोग कम समझते हैं, लेकिन वो है बहुत चालू, सिस्टम बहुत सॉलिड चल रहा है, बहुत सॉलिड चीज है। 12 जनरेशन वाला और 13 जनरेशन वाला। इसने Ryzen 9 7900X की 13 जनरेशन वाले 13,600K ने कर दी और 5900X की 12,600K ने कर दी। बैंड बजा रखा दोनों। देखते हैं वैसे नया जो ग्राफिक्स कार्ड आ रहे हैं वो क्या करते हैं अभी उनके। देखेंगे, देखो कंपनी का काम क्या है, हर साल कुछ ना कुछ लॉन्च करना है। वही, तो कोई याद वही। नहीं रखेगा उनको। सही, भूल जाएंगे। यूट्यूब पे वीडियो डालते हो किस लिए कि बंदा याद रखे, भूल ना जाए और सब्सक्राइबर छोड़ के ना जाए। सही। कुछ ना कुछ करेगी, सही। हर साल कुछ ना कुछ करेगी। कस्टमर क्या है, अगली साल आ रहा है वो, अब मैं बोलूंगा। हाँ, और जिनका पैसे वैसे वही शौक पूरा कर रहे हैं अपना। भाई जिसके पास नहीं है वो तो काम चलाएगा अपना। कोई नहीं, जब पैसा आएगा जैसे मैं 1050 Ti चला रहा हूँ। भाई स्ट्रगल इंसान बनाती है। भाई सही। ठीक है, तो ये थी पूरी वीडियो। मजा आया भाई ने इतने सारे मदरबोर्ड दिखा दिए और सारे बोर्ड से पता पड़ जाएगा कि बंदा कौन सा प्रोसेसर दे सकता है, कौन सा ग्राफिक कार्ड दे सकता है, क्योंकि छोटे मोटे तो कोई भी रख लेगा बोर्ड, क्योंकि ये सब हैवी बोर्ड रखना। हैवी बोर्ड रखना, और हैवी बोर्ड नॉर्मल कस्टमर नहीं लेता। हाँ, ये बात भी है। रिक्स होता है हैवी बोर्ड, ऐसे थोड़ी नॉर्मल कस्टमर लेगा। हैवी बोर्ड रखने में रिक्स होता है। अच्छा, क्यों? देखो ग्राफिक कार्ड तो तेरा मेरा क्या है, किसी दुकानदार को चाहिए वो ले लेगा। हाँ। ग्राफिक कार्ड कोई से भी लगा देगा, कोई दुकानदार भी ले लेगा। मगर ये बोर्ड जिसे पर्टिकुलर बंदे को चाहिए, या ये बोर्ड किसी पर्टिकुलर बंदे को चाहिए, वो ही लेगा। ये बात भी है। स्टॉक करने के लिए ना जिगरा चाहिए। क्योंकि प्रोसेसर में सारे कर लूंगा, प्रोसेसर नहीं रुकने का। अच्छा, हाँ, प्रोसेसर निकल जाएंगे। हाँ, बोर्ड जरूरी नहीं है कि हर किसी को यही चाहिए। ये साल में एक बंदा होगा वो लेके जाएगा, वो उसको पता होगा कि मेरे को यही चाहिए, इसी का यूज है मेरे को। तो सोचो 1 साल के लिए इन्वेस्ट कर दिया। हाँ, सही। ठीक है, अगली बार आएंगे तो पूरा खाली मिलेगा गाइस। भाई साहब मेरे यहाँ कभी खाली नहीं मिलेगा ना, खाली डब्बा। नहीं, ये सब चला जाएगा, ये कह रहा हूँ। सारा चला जाएगा मगर ये भरा ही रहेगा। अच्छा, हाँ, दूसरे आएंगे। हाँ ठीक है, तो गाइस ये थी पूरी वीडियो। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।